कौन काशी काशी आपणक गला बसीगलानी काश जो राति निद हेउनी तेबे निहाती ट्राए करंतु एही देसी घरोई उपचार। एथिपाई आपनको केवल दुईटी जिनिसर आवश्यकता पड़िबो। प्रथमे आपण एक पात्र को 1 चामच महू नियंतु। एबे आपण सेत्रे चिमुटाए हळदी गुंड मिसांतु। एबे आपण एहाको भलो भाबे मिक्स करि दियंतु। राति रे सोइबा पूर्वरु आपण एहाको चाटी चाटी खाइ नियंतु। यार प्रयोग करी देखंतु, देखिबे आपणक गला खोलिबो, काश भले हेबो एवं राति रे निद मध्य भलो आसीबो। एमिति प्रकार सहज एवं इफेक्टिव घरोई उपचार पई हम चैनल को निहाती सब्सक्राइब करंतु।